गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आपको दिखाती हूँ मेरी सुबह का जो नज़ारा रहता है घर से, वो कैसा रहता है और कितना मज़ा आता है। सो गाइस, ये रहा मेरा गार्डन। जैसे कि आप लोगों ने देख लिया है, इतना ब्यूटीफुल लग रहा है। पीकॉक, अर्ली मॉर्निंग पीकॉक देखने मिले आपके घर से तो कितना अच्छा लगेगा। वाह, मैं बनाऊंगी चाय, फिर मैं नहाने जाऊंगी, मम्मा डैडी को उठाऊंगी, मम्मा डैडी उठ जाएंगे चाय पीने के लिए, और फिर देखते हैं कि पूरा दिन में क्या क्या होता है। सॉरी फॉर द वॉइस, क्योंकि यहाँ पे बहुत ठंडी और मैं ठंडी में नहीं रह सकती हूँ, इसके लिए। और ये रहा मेरा मंदिर बिलो, जिसको मेरा गार्डन का ओनली गार्डन का कंप्लीट हो चाहिए, क्योंकि यहाँ बहुत ठंडी है। तो बाहर जा रही हूँ तो ठिठुर रही हूँ, इस वजह से मैं ज़्यादा बाहर नहीं जा पा रही हूँ। सो गाइस, देखते हैं, अभी चाय बनाने जा रही हूँ। उसके बाद देखो किचन से कितनी ज़्यादा लाइट आ रही है, उसके बाद मैं आपको मिलती हूँ। अभी चलो चाय बनाते हैं मम्मा डैडी के लिए। हीरा मंदिर में सारे भगवान बैठे हुए हैं। लाइट जब भी ऑन होती है, अंदर भगवान जग गए, एंड फिर दोपहर को ऑफ कर देते हैं, उसके बाद शाम को ऑन करते हैं। अभी मैं बना रही हूँ मम्मा डैडी के लिए चाय। ये रहा पतीला, तो देखते हैं। मम्मा डैडी अभी सो रहे हैं और उठ के चाय पियेंगे, क्योंकि आदत है चाय पीने की। फिर देखते हैं कि और क्या करें। ये एक्चुअली डे सेकेंड है, मैं कल वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी, और अभी थोड़ा सा गला भी बैठा हुआ है क्योंकि सुबह सुबह उठी हूँ, और इस वजह से भी है। और बहुत ज़्यादा ठंडी है कंपेयर टू मुंबई, यहाँ पे बहुत ठंडी है। तो हाँ दोस्तों, चाय बनाए साथ में। सो गाइस, काफ़ी दिनों से मैं एक चीज़ बोलने का सोच रही थी, दैट प्लीज़ गाइस सपोर्ट दिखाओ एंड सब्सक्राइब करो चैनल को मेरे। नॉट ओनली माय चैनल, सबके चैनल को सपोर्ट करो जो नए यूट्यूबर्स बनना चाहते हैं, एंड हमको अपने साथ डेली लाइफ में भी लेके जाना चाहते हैं। तो प्लीज़ सपोर्ट गाइस, क्योंकि आपके सपोर्ट के बिना वी आर नथिंग। ये रहा पानी, एंड आगे दिखाते हैं क्या क्या डालते हैं हम लोग। इसमें मैंने डाल दिया अजवाइन, इसमें यहाँ पे अदरक नहीं, सॉरी, काली मिर्च और इलायची कूट रही हूँ, सो दैट ये आपके बॉडी को हाइड्रेट करता है एंड बहुत ज़्यादा गर्माहट देता है। तो अगर आपका गला ख़राब है, प्लीज़ एक बार ये वाली चाय पीना।
चीज़ें जो जाएंगी इसमें। तो ये कलर पूरा देख ही सकते हो आप लोग कैसा हो गया, पर ये हीट हो रहा है पूरा। सो अभी ये जाएगा अदरक। अदरक को भी कूट के रखते थे हम लोग कि हमें और ये रहा अदरक। ये डब्बा रख देना गाइस, क्योंकि फिर आपकी मम्मी आपको किसी में नहीं हिस्सा देगी अगर नहीं रखा है तो चीनी और चाय पत्ती डाल देंगे। चम्मच तेल, हाँ सो ये रहा फाइनल लुक। और देखते हैं इसका टेस्ट कैसा आता है। ये भी अदरक नहीं डाली है मैंने, तो अदरक लास्ट में डालेगा। लास्ट में मतलब लाइक थोड़ा सा ये दिख जाए कि पूरा है, तो 2 मिनट हो चुका था दूध डालने में। एंड अदरक लास्ट में इसलिए डालना क्योंकि यहाँ पे अदरक की टेस्ट नहीं आती है, इस वजह से मैं लास्ट में डालती हूँ। मुंबई में मैं पहले अदरक अच्छे से सूख डाल लेती हूँ, उसके बाद सब चीज़ें डालती हूँ। तो निकाल लेते हैं ग्लासेस मम्मा डैडी के लिए। ये मम्मा के लिए, तो और ये डैडी के लिए डाल दिए 2 ग्लासेस। उसके बाद देखते हैं ऑलमोस्ट रेडी हुई मेरी चाय। तो और उबाल होंगे उसके बाद फुल रेडी। मम्मा डैडी को उठाने जा रही हूँ। चाय तो बन गई होंगी लेकिन उठाएगा कौन? स्मेल तो खाई लेकिन उठने का नाम नहीं ले रहे, तो उठाना तो बनता है। वो ग्लासेस रेडी है चाय के लिए। कोई वेट कर रहा है हमारा बाहर। आ जाओ अंदर, अंदर आओ, अंदर आओ। सो ये है गार्डन। धूप बहुत अच्छी निकली है लेकिन यार बहुत ठंडी है। ये कौन बैठा है? ब्रूनो। मम्मा डैडी को उठाएंगे, आ जाओ। मम्मा डैडी को उठाएंगे ना, चलो। मम्मा डैडी की चाय जाके मैं उठाने वाली हूँ उन दोनों को। मेरा मॉर्निंग रूटीन मतलब मैं बहुत कम सुबह उठती हूँ क्योंकि यार यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा ठंडी है। कंपेयर टू मुंबई बहुत ठंडी है।
मुंबई में एसी चालू कर रहे हैं, सब कुछ चालू कर रहे हैं, लेकिन ये कोई नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे बहुत लिमिट से ज़्यादा ठंडी है। सो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में आपको। देखती हूँ कि आज एक और वीडियो बनाऊँगी कि शेडो कैसे करते हैं, आईलाइनर या ऐसा कुछ भी वीडियो बनाऊँगी। तो देखती हूँ आज और एक वीडियो शूट करने मिलता है कि नहीं। टिल देन डू लाइक, शेयर एंड कमेंट कि मैं नेक्स्ट वीडियो क्या बनाऊँ। तो गाइस आप कुछ भी बोल सकते हो मुझे करने के लिए, क्योंकि मैं हर चीज़ पे वीडियो बनाना चाहती हूँ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।